Hi students, I hope you all are good. Let's continue with our topic electricity. Now, before continuing with the topic, let us first try to do a quick recap of what we have studied in the previous lecture. So in our previous lecture, we had studied about electric charge. Now, what is electric charge? As we know that electric charge is the subatomic particle which can never be isolated from the matter. Like charges repel each other, unlike charges attract each other. Charges are always quantized, charges are always conserved, and in quantization of charge we have studied a very important mathematical relation, and that relation is Q is equals to plus or minus Ne. Now in this formula, Q stands for total charge, plus and minus, they stand for nature of electric charge. Like if a system loses electron, then the system acquires a positive charge, then plus sign will come. But if a system accepts electron, then it becomes negatively charged, then this negative sign will come. This N stands for number of charges. This N can never be isolated, this N can never be represented in decimals. And E stands for magnitude of electric charge. Now the word E has a mathematical value. It is 1.6 into 10 raised to minus 19 coulomb, right? So apart from this, we had studied about electric field. Now what is electric field? Every charge has got a space around it. Within that space, if another charge comes, then it experiences a force. Attractive or repulsive, it depends upon the nature of charge, correct? So the space around the charge where its influence is felt is known as electric field. Now, since electric field is a vector quantity, it has two important things. One, it has magnitude. The magnitude of electric field is called as electric field intensity, right? And it has a mathematical form of this. E is F by Q, correct? And the direction of electric field is known as electric field lines. Now, these lines, they start from positive and ends at negative. They form continuous curve and they never intersect each other, right? So let's continue with our topic. Now today we will study about a very important concept, electric potential. But before knowing electric potential, let's try to understand what is potential energy. And you know what is potential energy. You must have done this in class 9. तो हम सबसे पहले पोटेंशियल एनर्जी को समझने की कोशिश करते हैं, उसके बाद हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी को समझेंगे, राइट? तो बताओ, आपने 9th स्टैंडर्ड में पोटेंशियल एनर्जी के बारे में आपने कुछ पढ़ा है, राइट? पोटेंशियल एनर्जी के बारे में आपने क्या पढ़ा है कि सपोज आई हैव अ ब्लॉक ऑफ मास m, इस ब्लॉक को मैं यहां से यहां तक लेके जाता हूं और इसने हाइट h कवर किया, तो बताओ वर्क डन कितना हुआ? वर्क डन इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट. जब ये ऊपर आ जाएगा इस पॉइंट पे, तो बताओ अपवर्ड फोर्स विल बी इक्वल टू डाउनवर्ड फोर्स. डाउनवर्ड फोर्स तो mg होता है, मास इनटू एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी. और ये इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जा रहा है ब्लॉक, राइट? तो इसने डिस्प्लेसमेंट कितना किया? डिस्प्लेसमेंट किया इसने h. तो बताओ वर्क डन कितना हुआ? mgh. और इसी को हमने नाम दिया पोटेंशियल एनर्जी. वैसे इसका एग्जैक्ट नाम है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, बिकॉज पोटेंशियल एनर्जी के भी कुछ टाइप्स होते हैं, राइट? तो इस टाइप को हम क्या बोलते हैं? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. तो हमने एक बड़ा बेसिक सा काम किया, हमने एक ब्लॉक को डिस्प्लेस कर दिया. जब हमने इस ब्लॉक को डिस्प्लेस किया, तब हमने जितना भी वर्क डन इस ब्लॉक पे किया, वो किस फॉर्म ऑफ एनर्जी, जो वर्क डन था वो कौन से एनर्जी में कन्वर्ट हो गया? पोटेंशियल एनर्जी. सो व्हेनेवर देयर इज अ डिस्प्लेसमेंट, some work has to be done, and whatever work we are doing on that body, the body stores that much amount of work in the form of potential energy. And when you are lifting a body to a certain height, then that energy is called as gravitational potential energy, correct? So ab batao, humne ek important point discuss kiya tha last lecture mein ki mechanics mein mass jo role play karta hai, wahi role electricity mein kaun play karta hai? चार्ज. नाउ दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, ओके? तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं. सो फर्स्ट वी विल स्टडी अबाउट
electric potential energy. अब जो लोग बोर्ड्स के लिए कॉन्सेप्ट्स को पढ़ना चाहते हैं उन्हें ये नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना है, और जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देना चाहते हैं उन्हें तो इसका फॉर्मूला भी याद रखना पड़ेगा जो मैं अभी डिराइव करके बताऊंगा, राइट? तो बताओ क्लास, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा? लेट से आई हैव अ चार्ज कैपिटल क्यू, और यहां से आर डिस्टेंस पर हमारे पास एक और छोटा सा चार्ज है स्मॉल क्यू. नाउ अकॉर्डिंग टू कूलम्स लॉ, इन दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन कितना होना चाहिए? कूलम्स लॉ क्या बोलता है? एफ इज के क्यू वन मतलब फर्स्ट चार्ज, क्यू टू मतलब सेकेंड चार्ज, अपॉन दोनों के बीच के डिस्टेंस का स्क्वायर. अकॉर्डिंग टू कूलम्स लॉ हमें ये मिला. इसमें जो के है फॉर एयर और वैक्यूम, इसका वैल्यू कितना है? 9×10⁻¹. बट क्या ये के यूनिवर्सल कॉन्स्टेंट है? नो, इट डिपेंड्स ऑन मीडियम. ओके, तो ये तो फोर्स हो गया. तो बताओ अगर मुझे इस चार्ज को यहां से यहां पर लाना है, तो अगर मैं एक चार्ज को डिस्प्लेस करूंगा तो कुछ ना कुछ तो वर्क डन करना पड़ेगा. जितना मैं वर्क डन करूंगा वो कौन से एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा? पोटेंशियल एनर्जी. अब यहां पर हम एक चार्ज को डिस्प्लेस कर रहे हैं, तो ये पोटेंशियल एनर्जी को हम क्या बोलेंगे? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी. क्या बोलेंगे हम इसे? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी. तो जितना मैं वर्क डन करूंगा वो पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा. ठीक है, आपको क्लास 11th में पता चलेगा कि यहाँ एक नेगेटिव साइन आता है, बट क्योंकि एनर्जी और वर्क स्केलर क्वांटिटी है तो आई एम जस्ट रिप्रेजेंटिंग द मैग्नीट्यूड, राइट? तो बताओ वर्क डन का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स इंटू ये जितना डिस्प्लेस होगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट. अब डी भी लिख सकते हो, आर भी लिख सकते हो, वॉट एवर यू लाइक. अब इस फोर्स एफ को जरा यहाँ सब्स्टिट्यूट करते हैं, तो यहां पर हमारे पास क्या फॉर्मूला आएगा? एफ क्यू क्यू बाय आर स्क्वायर इनटू आर. दिस विल बी इक्वल टू, सॉरी नॉट एफ, दिस इज के. तो हमें क्या मिलेगा? के कैपिटल क्यू स्मॉल क्यू बाय आर. तो ये हमारे पास इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी का, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी का एक मैथमेटिकल फॉर्मूला बन गया. अब ये फॉर्मूला नॉर्मली सीबीएसई बोर्ड एग्जाम्स के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट जो लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देना चाहते हैं उन्हें ये फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा. तो आई होप दिस इज क्लियर, राइट? चलो अब बताओ, इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में हमें पता चल गया, और इलेक्ट्रिक चार्ज अगर डिस्प्लेस हो रहा है तो उसके पास कौन सा एनर्जी होता है? इट हैज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी. Now this forms the basis of a new concept. Now this new concept is electric potential. Now all these concepts are interrelated. Now always remember that electric potential is represented by this symbol. आपको याद रखना है magnitude of electric charge के लिए हम कौन सा symbol use करते हैं? Small e. इलेक्ट्रॉन के लिए कौन सा सिंबल यूज करते हैं? ई माइनस. प्रोटॉन के लिए हम कौन सा सिंबल यूज करते हैं? स्मॉल पी. टोटल चार्ज के लिए हम कौन सा सिंबल यूज करते हैं? कैपिटल क्यू. नंबर ऑफ चार्ज के लिए कौन सा सिंबल यूज करते हैं? स्मॉल एन, राइट? तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लिए हम लोग कौन सा सिंबल यूज करेंगे? वी विल यूज कैपिटल वी. ओके, कैपिटल वी इज द सिंबल ऑफ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल. नाउ व्हाट इज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल? लेट से आई हैव अ पॉइंट ए और एक चार्ज बहुत दूर है. एक चार्ज बहुत ही दूर है. फिजिक्स में दूर का मतलब क्या होता है? फिजिक्स में दूर का मतलब होता है इन्फिनिटी. मैथ्स में इन्फिनिटी नॉट डिफाइंड होता है, बट फिजिक्स में इन्फिनिटी का मतलब बहुत दूर होता है, राइट? बिकॉज फिजिक्स एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, तो हम प्रैक्टिकली चीज़ों को सोचेंगे. तो बताओ एक चार्ज बहुत दूर है, तो मैंने क्या मान लिया? वो कहाँ पर है? इन्फिनिटी पे. अगर मुझे इस चार्ज को यहां से पॉइंट ए तक लाना है तो ये कैसे आएगा? अपने आप तो नहीं आएगा. हमें इस चार्ज पे क्या अप्लाई करना पड़ेगा? वी हैव टू अप्लाई सम फोर्स ऑन दिस चार्ज. और अगर मैं इस पे फोर्स अप्लाई करूं और इसे डिस्प्लेस भी कर दूं, इसका मतलब मैं क्या कर रहा हूं यहां पर?
फोर्स भी अप्लाई किया, डिस्प्लेसमेंट भी किया, मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, वर्क डन कर रहा हूँ। और एक चार्ज को इन्फिनिटी से इस पॉइंट तक मूव करने के लिए मैं जितना वर्क डन करूँगा, वो वर्क डन कौन से एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा, पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा। और करेक्ट वर्ड कौन सा होगा, पोटेंशियल एनर्जी, नो, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा। तो बताओ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ज़्यादा कब होगा, जब चार्ज को मैं बहुत दूर से लेकर आऊँगा, जितना दूर से हम लेकर आएंगे उतना ज़्यादा वर्क डन करना पड़ेगा। सो इलेक्ट्रिक चार्ज इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू अमाउंट ऑफ वर्क डन, राइट। अच्छा, अब ये दूसरा पॉइंट सोचने की ज़रूरत है कि अगर एक ही चार्ज पे मैं मैक्सिमम वर्क डन कर लूँ, सपोज 10 जूल्स का, राइट, लेकिन अगर यहाँ दो चार्जेस होंगे और मैं मैक्सिमम 10 जूल्स का ही वर्क डन कर सकता हूँ, तो मैं दोनों पे तो 10 जूल्स का वर्क डन नहीं कर पाऊंगा ना, मेरी टोटल कैपेसिटी है 10 जूल्स का वर्क डन करने की, तो मैं हर चार्ज पे 5 जूल्स ही कर पाऊंगा। अगर यहाँ पे 10 चार्जेस आ गए तो मैं सब पे वो जो 10 जूल्स का वर्क डन है, टोटल वर्क डन, इट विल गेट डिस्ट्रीब्यूटेड अमंगस्ट ऑल द चार्जेस, राइट, वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा कि जितना स्ट्रेंथ ऑफ चार्ज होगा या जितने नंबर ऑफ चार्जेस ज़्यादा होंगे, स्ट्रेंथ ऑफ चार्ज भी बढ़ेगा, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पर यूनिट चार्ज के लिए ड्रॉप होता जाएगा। तो जितना ज़्यादा वर्क डन उतना ज़्यादा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, बट जितना ज़्यादा स्ट्रेंथ ऑफ चार्ज या नंबर ऑफ चार्ज होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हमारा इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता चला जाएगा। सो इट इज़ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू चार्ज क्यू। मैं यहाँ पे कैपिटल लिख रहा हूँ, आप चाहो तो स्मॉल क्यू भी लिख सकते हैं। अब बताओ, पिछले क्लास में हमने ये डिस्कस किया था कि जब भी हम किसी प्रोपोर्शनल के साइन को इक्वल टू में कन्वर्ट करते हैं, वी गेट अ कॉन्स्टेंट। बट क्या कांस्टेंट का वैल्यू हम लकी ड्रॉ से निकालते हैं? नो, हम कांस्टेंट का वैल्यू निकालते हैं एक्सपेरिमेंट से। और जब ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था साइंटिस्ट ने, तब इसका वैल्यू क्या आया था? 1। मतलब इस कांस्टेंट को हमने क्या नाम दिया? दिस कांस्टेंट इज कॉल्ड एज यूनिट कांस्टेंट। तो ये हमेशा के लिए 1 है। तो हमारा मैथमेटिकल फॉर्मूला क्या आ जाएगा कि वी इज डब्ल्यू बाय क्यू, राइट। बट हमें चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखने हैं हर एक कॉन्सेप्ट के लिए। पहला उसका डेफिनेशन, दूसरा उसका मैथमेटिकल फॉर्म, तीसरा वो स्केलर है या वेक्टर है, एंड फोर्थ उसके यूनिट के बारे में। तो जरा चारों पॉइंट्स हम लिखना स्टार्ट करते हैं। आई होप दिस इज क्लियर कि एक चार्ज को इन्फिनिटी से एक पॉइंट तक लाने के लिए जितना भी हमने वर्क डन किया, वही वर्क डन उस पॉइंट में किस फॉर्म में स्टोर होना स्टार्ट हुआ? इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, राइट। और यहाँ जो एनर्जी होगा चार्ज के पास, कौन सा एनर्जी होगा? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी। तो इसका सबसे पहला हम डेफिनेशन पढ़ेंगे। हम डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज, इट इज डिफाइंड एज वर्क डन इन ब्रिंगिंग एन इलेक्ट्रिक चार्ज from infinity to a point। कैसे डिफाइन करेंगे हम? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज डिफाइंड एज वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम इंफिनिटी टू अ पॉइंट। ये पूरा स्टेटमेंट आपको लिखना है, नो शॉर्टकट्स, राइट। अब इसका हम सिंबल तो हमें पता ही है, इसका सिंबल है कैपिटल V। अब हम इसका मैथमेटिकल फॉर्म देखेंगे। सेकेंड पॉइंट, मैथमेटिकली इट कैन बी रिप्रेजेंटेड एज वी इज डब्ल्यू बाय क्यू। फिर आपको लिखना पड़ेगा वेयर वी स्टैंड्स फॉर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, डब्ल्यू स्टैंड्स फॉर वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम इन्फिनिटी टू अ पॉइंट, कैपिटल क्यू स्टैंड्स फॉर इलेक्ट्रिक चार्ज। ये आपको डिस्क्राइब करना है बोर्ड एग्जाम्स में, एक एक पॉइंट आपको डिस्क्राइब करना है, करेक्ट। अब बताओ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किस पे डिपेंड करता है? वर्क डन पे। आपने 9th स्टैंडर्ड में पढ़ा था कि वर्क डन एक स्केलर क्वांटिटी है और इलेक्ट्रिक चार्ज भी स्केलर क्वांटिटी है। तो बताओ अगर ये वर्क डन पे डिपेंड करता है, ये स्केलर है, तो इसको भी क्या होना चाहिए? स्केलर। सो थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट इज, इट इज अ स्केलर क्वांटिटी, इट इज अ स्केलर क्वांटिटी, क्लियर है। अब फोर्थ पॉइंट हम यूनिट के बारे में पढ़ेंगे इसका, राइट। तो इसका यूनिट के बारे में पढ़ने के लिए, यूनिट हम कैसे बनाते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल, दिस इज नॉट अ फंडामेंटल यूनिट,
ये एक डिराइव्ड यूनिट है, तो हम इसका यूनिट डिराइव कर सकते हैं। और कैसे करेंगे? दुनिया में अगर आपको एक मैथमेटिकल फॉर्मूला पता है किसी भी चीज़ का, तो उस फॉर्मूला की मदद से आप उसका यूनिट को भी डिराइव कर सकते हैं। देखते हैं। तो इसका बेसिक फॉर्मूला इज वी इज डब्ल्यू बाय क्यू। तो इसका स्टैंडर्ड यूनिट क्या हो जाएगा, जिसको हम एसआई यूनिट बोलते हैं? वर्क डन का एसआई यूनिट इज जूल, जूल का सिंबल है कैपिटल जे, चार्ज का कैपिटल सी। तो जूल्स पर कूलम को एक नया नाम दिया गया, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वोल्ट। क्या बोलते हैं हम इसे? वोल्ट। आप इसको स्मॉल वी से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, करेक्ट? तो देखो क्लास, ये जो सिंबल है, जैसे जूल, ये साइंटिस्ट के नाम पर बेस्ड है। तो अगर ये साइंटिस्ट के नाम पर बेस्ड है, तो इसका फुल फॉर्म स्मॉल में होगा और इसका सिंबल कैपिटल होगा। कूलम, ये भी साइंटिस्ट का नाम है, तो फुल फॉर्म स्मॉल में, सिंबल कैपिटल में। वोल्ट, वोल्ट भी साइंटिस्ट का नाम है, तो फुल फॉर्म स्मॉल में, सिंबल कैपिटल में। बट कुछ कुछ रेफरेंस बुक में इसको स्मॉल में दिया है, बट ज़्यादातर हम कैपिटल वी ही यूज़ करते हैं। स्मॉल वी भी चलेगा, बट बेटर है अकॉर्डिंग टू द रूल्स हमें कैपिटल वी यूज़ करना चाहिए, राइट? तो अब स्कूल में एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आता है, डिफाइन 1 वोल्ट। अगर आप इसे ऐसे लिखोगे कि 1 वोल्ट इज 1 जूल बाय 1 कूलम, दो इट इज करेक्ट, बट यू विल गेट 0 इन स्कूल एग्जाम्स। द रीजन इज इन स्कूल एग्जाम्स वी हैव टू डिस्क्राइब ईच एंड एवरीथिंग। तो देखो, 1 वोल्ट को कैसे डिफाइन करेंगे? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज सेट टू बी 1 वोल्ट, या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बिटवीन 2 पॉइंट्स इज सेट टू बी 1 वोल्ट व्हेन 1 जूल ऑफ वर्क इज डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज ऑफ 1 कूलम फ्रॉम इंफिनिटी टू अ पॉइंट। एक और बार हम रिपीट करेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बिटवीन 2 पॉइंट इज सेट टू बी 1 वोल्ट व्हेन 1 जूल ऑफ वर्क इज डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज ऑफ 1 कूलम फ्रॉम इंफिनिटी टू अ पॉइंट। अंडरस्टूड, राइट? इसके कुछ हायर और स्मॉलर यूनिट्स भी होते हैं जो आपको याद रखना चाहिए कन्वर्जन के लिए। जैसे 1 किलो वोल्ट, 1 किलो वोल्ट का मतलब होता है 10^3 वोल्ट, राइट? 1 मिली वोल्ट, तो ये होता है 10^-3 वोल्ट। देन 1 मेगा वोल्ट, तो ये होता है 10^6 वोल्ट। ये नॉर्मली हमें कन्वर्जन के लिए कभी कभी आता है क्वेश्चन में। तो किलो वोल्ट इज नॉट अ स्टैंडर्ड यूनिट, ये हायर यूनिट है। मिली वोल्ट स्मॉलर यूनिट है, मेगा वोल्ट अगेन बहुत हायर यूनिट है। तो हमें जब भी क्वेश्चन में इस फॉर्म में डेटा दिया रहेगा, हम क्या करेंगे, डिपेंडिंग ऑन द क्वेश्चन हम उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, राइट? तो ये उनका कन्वर्जन फैक्टर आपको याद रखना है। तो आई होप इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज क्लियर। नाउ आर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। तो हम अब तक जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी हमने पढ़ा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पढ़ा, ये हम छोटे छोटे ब्लॉक्स को पढ़ रहे हैं। अब उन ब्लॉक्स को यूज करके हमें एक वॉल क्रिएट करना है, तो ये हमारा वो वॉल है। तो अब तक हमने जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, उन सबको रिलेट करेंगे और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का कॉन्सेप्ट समझेंगे, सॉरी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस का कॉन्सेप्ट समझेंगे। फिर मैं बताता हूँ प्रैक्टिकली डे टू डे लाइफ में ये हमें कहाँ काम आता है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस में, इसको समझने से पहले जरा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वाले पॉइंट कॉन्सेप्ट पे ही आते हैं। वहां एक पॉइंट था, राइट? और चार्ज कहां पे था? इलेक्ट्रिक चार्ज वाज एट इंफिनिटी। तो अब मैं क्या करता हूं, अब मैं यहां पर 2 पॉइंट्स ले लेता हूं। तो बताओ क्यू के सबसे ज्यादा क्लोज कौन सा पॉइंट है? ए। और क्यू से सबसे ज्यादा दूर कौन सा पॉइंट है? बी। तो अगर मैं एक इलेक्ट्रिक चार्ज क्यू को वहां से ए तक लाता हूं, तो मैंने वर्क डन कितना किया, लेट से डब्ल्यू ए, और मैं इस चार्ज क्यू को पॉइंट बी तक लेके जा रहा हूं, तो मैंने वर्क डन कितना किया, डब्ल्यू बी। नाउ अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, जब एक चार्ज को हम इंफिनिटी से एक पॉइंट तक लाते हैं, तो फॉर्मूला ये होता है, राइट? तो बताओ पॉइंट ए का पोटेंशियल कितना बना, वी ए। वो कितना होगा अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला, इट इज डब्ल्यू ए बाय
देखो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के कॉन्सेप्ट को हम अप्लाई कर रहे हैं अब इसमें, राइट। अच्छा, अब इसी चार्ज क्यू को अगर मैं बी तक लेकर आऊंगा तो बी कितना होगा, वी बी इज डब्ल्यू बी बाय क्यू। अब जरा इन दोनों को कंपेयर करो, किसका वर्क डन ज्यादा है, कैन आई से बी का वर्क डन इज ग्रेटर देन ए का वर्क डन, देयरफॉर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ऑफ बी इज ग्रेटर देन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ऑफ ए, राइट। तो बताओ इसका पोटेंशियल ज्यादा है बिकॉज वर्क डन ज्यादा हो रहा है, इसका पोटेंशियल कम है बिकॉज वर्क डन कम हो रहा है। तो बताओ विच वन इज एट हायर पोटेंशियल, किसकी वैल्यू ज्यादा है, ऑब्वियसली वी बी इज ग्रेटर देन वी ए, तो इस वी बी को हम बोलेंगे हायर पोटेंशियल। क्या बोलेंगे हम इसे, हायर पोटेंशियल। और वी ए का पोटेंशियल कम है तो हम इसे क्या बोलेंगे, लोअर पोटेंशियल। तो इन दोनों का जो डिफरेंस होगा, दिस डिफरेंस इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। इन दोनों के डिफरेंस को हम क्या बोलेंगे, इन दोनों के डिफरेंस को हम बोलेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। तो वी बी माइनस वी ए इज इक्वल्स टू डब्ल्यू ए माइनस डब्ल्यू बी माइनस डब्ल्यू ए बाय क्यू। मतलब वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम पॉइंट ए, ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस यहां से यहां तक आने के लिए, राइट, ये वर्क डन में डिफरेंस क्यों आ रहा है, बिकॉज चार्ज ए तक जा रहा था, अब उसे बी तक जाना है, तो इतना एक्स्ट्रा वर्क डन करना है। इतना एक्स्ट्रा वर्क डन करने के लिए उसको एक्स्ट्रा पोटेंशियल लगेगा, और वो एक्स्ट्रा पोटेंशियल कहां से आएगा, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करने से आएगा। तो बता बैटरी डे टू डे लाइफ में इसको हम कहां यूज करते हैं, आपने बैटरी देखा है, एक सिंपल सा जो पेंसिल सेल होता है हमारे पास, ड्राई सेल जो होता है, एक सिंपल सा आपने सेल लिया, उसके दो टर्मिनल्स होते हैं, वन इज पॉजिटिव एंड अदर वन इज नेगेटिव। तो जो पॉजिटिव, सब अज्यूमिंग दैट दिस इज अ सेल, तो ऊपर पॉजिटिव है, एक जो मेटल कैप रहता है ना, दैट इज पॉजिटिव, और जो एक फ्लैट बेस होता है, मेटल बेस होता है, दैट इज नेगेटिव। तो दिस प्लस मींस हायर पोटेंशियल, इट इज पॉजिटिव टर्मिनल, मतलब ये हायर पोटेंशियल है। जो बेस है, इट इज नेगेटिव, मतलब ये लोअर पोटेंशियल है। तो बताओ हायर पोटेंशियल 10 वोल्ट है, लोअर पोटेंशियल 2 वोल्ट है। तो बताओ जब तक हमने इसको कनेक्ट नहीं किया है किसी सर्किट से, तब तक उस सर्किट से करंट फ्लो नहीं करता, बट जैसे हम उसे कनेक्ट कर देंगे तो करंट किस वजह से फ्लो होगा, बिकॉज ऑफ 10 वोल्ट या 2 वोल्ट, बिकॉज ऑफ हायर पोटेंशियल या लोअर पोटेंशियल। आंसर इज इन दोनों के वजह से फ्लो नहीं करता, करंट फ्लो करता है बिकॉज ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस, हायर माइनस लोअर। तो 10 माइनस 2 कितना हो जाएगा क्लास, 8 वोल्ट। तो दैट 8 वोल्ट इज रेस्पॉन्सिबल फॉर इलेक्ट्रिक करंट, राइट। तो वो 8 वोल्ट रेस्पॉन्सिबल है, इलेक्ट्रॉन्स को पुश करता है वो वायर में, विच रिजल्ट्स इन व्हाट, इलेक्ट्रिक करंट। ओके, तो बताओ हमारे लिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इंपॉर्टेंट है करंट फ्लो कराने के लिए किसी भी सर्किट में, या पोटेंशियल डिफरेंस मैटर करता है। आंसर इज पोटेंशियल डिफरेंस मैटर करता है। अगर मान लो एक ऐसा कुछ केस लेते हैं जिसमें दोनों पोटेंशियल सेम है, ये भी 5 वोल्ट ये भी 5 वोल्ट, ऐसे सर्किट्स में आपको लगता है करंट कभी फ्लो कर सकता है, नो, बिकॉज इक्वल पोटेंशियल है, तो पोटेंशियल डिफरेंस विल बी जीरो, और जहां जीरो पोटेंशियल डिफरेंस होगा करंट फ्लो नहीं करेगा, करेक्ट, राइट। सो व्हाट इज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, अब इसको कैसे डिफाइन करेंगे, इसको ऐसे डिफाइन करेंगे, वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट। कैसे डिफाइन करेंगे हम इसे, वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट। एक पॉइंट लोअर पोटेंशियल होगा, दूसरा पॉइंट क्या होगा, हायर पोटेंशियल। तो इसका फॉर्मूला वैसे तो हम ऐसे लिख सकते हैं, राइट, इसका फॉर्मूला वैसे तो लिख सकते हैं, बट ज्यादातर स्कूल के बुक्स में एज सच कोई इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस का सेपरेट फॉर्मूला नहीं दिया, हम उसको ऐसे भी सिंपली ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो अगर मैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात करूं तो Q तो चार्ज पे होगा जो इन्फिनिटी पर है, V इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो जाएगा, और W क्या होगा, वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम इन्फिनिटी टू अ पॉइंट। और जब हम पोटेंशियल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस की बात करेंगे तो अगेन Q क्या होगा, चार्ज, V हो जाएगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, और W हो जाएगा वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट। बाकी इनका मैथमेटिकल फॉर्म हम ऐसे लिख सकते हैं, देखा जाए तो यहाँ पे डेल्टा का साइन आना चाहिए,
बट वो ना आईसीएसई ना सीबीएसई किसी भी बोर्ड में वो दैट डेल्टा साइन इज नॉट गिवन, राइट? आई होप दिस इज क्लियर. तो करंट क्यों फ्लो करता है? बिकॉज ऑफ पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस. बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, राइट? तो इसको डिफाइन कैसे करेंगे? अगेन सारे पॉइंट सेम टू सेम पॉइंट्स लिखना है हमें. मैं सिर्फ इसका डेफिनेशन बता देता हूँ बिकॉज बाकी सब तो सेम है. वर्क डन इन मैथमेटिकल फॉर्म में भी हम V इज W by Q को लिख सकते हैं, बट यहां पर मेंशन करना पड़ेगा कि दिस इज वर्क डन ब्रिंगिंग अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट. Q इज इलेक्ट्रिक चार्ज, V इज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस. और अगर आपको लोअर पोटेंशियल और हायर पोटेंशियल दिया हुआ है तो V क्या हो जाएगा? दोनों का सब्ट्रैक्शन, राइट? दैट V स्टैंड्स फॉर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस. तो इफ लोअर पोटेंशियल इज 20 एंड हायर पोटेंशियल इज 50, देन व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस? 50 माइनस 20. इफ लोअर पोटेंशियल इज 100, हायर पोटेंशियल इज 500, देन पोटेंशियल डिफरेंस इज 500 माइनस 100, दैट इज 400. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट अ न्यू कॉन्सेप्ट which is really very important and exciting. Next concept is electric current. Now, if you go through our notes, which is given, which has been posted in the WhatsApp group, that notes has each and every detail. जो भी मैं आपको lectures में पढ़ा रहा हूँ, notes में सारी details दिए गए हैं. तो प्लीज़ आप उसको अच्छे से पढ़ते रहें, बहुत इंपॉर्टेंट है. और जो मैं यहाँ पे की पॉइंट्स लिख रहा हूँ नोट्स में, उसी को थोड़ा और डिस्क्राइब करके दिया है. और बीच बीच में सॉल्व एग्जांपल्स भी गिवन है, जो आपको नेक्स्ट लेक्चर्स ये लेक्चर अटेंड करने के बाद सारे सॉल्व एग्जाम्पल्स को एक बार सॉल्व करना है, क्योंकि उसी के बाद हम अनसॉल्व क्वेश्चन ट्राई कर पाएंगे. सो आर न्यू कॉन्सेप्ट इज इलेक्ट्रिक करेंट. सिंबल ऑफ इलेक्ट्रिक करेंट इज आई. Now class, suppose I have a conductor. इसी को मैं एक कंडक्टर मान लेता हूँ. दिस इज अ कंडक्टर. ये कंडक्टर को हमने ऐसे ही रख दिया है कहीं पे. मेटल मेटल रॉड है ये. ओके, मैंने इसको छू लिया ऐसे ही, क्या मुझे करंट लगेगा? मेटल्स है तो इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होना चाहिए, बिकॉज फ्री इलेक्ट्रॉन्स ही रेस्पॉन्सिबल है इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो करने के लिए, राइट? तो ये एक मेटल रॉड है, इट हैज फ्री इलेक्ट्रॉन, या तो वन या टू या थ्री पर एटम, एक दो या तीन फ्री इलेक्ट्रॉन्स तो होंगे ही होंगे. और इसके अंदर मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ एटम्स है, इसका मतलब मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स है. तो अगर मैं इसे ऐसे छूता हूँ, मुझे कोई करंट नहीं लगा. बट जब मैं इस चीज को किसी सेल और बैटरी से कनेक्ट कर लूँ, तो बताओ पोटेंशियल डिफरेंस के वजह से, उस पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से जितने भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, उन सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स पे एक प्रेशर अप्लाई होगा एंड ऑल द फ्री इलेक्ट्रॉन्स विल स्टार्ट मूविंग इन अ सिंगल डायरेक्शन, व्हिच कॉन्स्टिट्यूट्स इलेक्ट्रिक करंट. तो हमने जब ये फर्स्ट लेक्चर जब पढ़ा था, तब हमने देखा स्टडी ऑफ दोज चार्जेस दैट आर एट रेस्ट कम्स अंडर स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी. क्योंकि दो बॉडीज को जब हम रब करते हैं तो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी का एग्जाम्पल होता है. कौन जंप करता है? फ्री इलेक्ट्रॉन. प्रोटॉन्स जंप नहीं करते. लेकिन जब मैं मेटल्स की बात करता हूँ, मेटल्स में सिर्फ और सिर्फ जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, हम उसी के बारे में बातें कर रहे हैं. हमें एटम से कोई लेना देना ही नहीं. हमें किससे लेना देना है? एटम के फ्री इलेक्ट्रॉन्स में. और ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, पहले ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स का डायरेक्शन क्या होता है? रैंडम. दे मूव इन अ रैंडम डायरेक्शन. तो इसीलिए जब मैं पहले इस कंडक्टर को पकड़ता हूं, व्हेन इट इज नॉट कनेक्टेड टू अ बैटरी, फ्री इलेक्ट्रॉन्स है इसमें, वो रैंडमली मूव कर रहे हैं. तो इसने नेट इफेक्ट क्या प्रोड्यूस किया? जीरो. इसने नेट इफेक्ट जीरो प्रोड्यूस किया, तो मुझे करंट या शॉक नहीं लगा.
But after connecting it to a battery, the battery creates a potential difference. It pressurizes the free electrons to move in a single direction, and all the electrons starts flowing in a single direction. इस केस में मुझे इलेक्ट्रिक करंट मिलता है तो बताओ विदाउट एनी पोटेंशियल डिफरेंस डू यू थिंक हम इलेक्ट्रिक करंट जनरेट कर सकते हैं नो दिस इज आफ्टर कनेक्टिंग टू अ बैटरी दिस इज बिफोर कनेक्टिंग टू अ बैटरी सो इन दिस केस नो करंट विल बी प्रोड्यूस्ड इन दिस करंट विल फ्लो या करंट विल बी प्रोड्यूस्ड ओके बट आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ इलेक्ट्रिक करंट का जो कॉन्सेप्ट था ये अलेक्जेंड्रा वोल्टा ने हमें बताया था 1800 अराउंड 1800 के आसपास उन्होंने इलेक्ट्रिक करंट का कॉन्सेप्ट बताया था लेकिन आपको पता है सब एटॉमिक पार्टिकल्स की डिस्कवरी कब हुई करंट का कॉन्सेप्ट कब आ गया करंट का कॉन्सेप्ट आ गया 1800 में 1886-87 के अराउंड प्रोटॉन्स की डिस्कवरी हुई प्रोफेसर रदरफोर्ड ने प्रोटॉन्स की डिस्कवरी की थी बाद में बट उसको एक्चुअली फाइंड आउट किया था उसके बाद में रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट के बाद में किया था गोल्डस्टीन ने और इसके अराउंड 10 इयर्स के बाद अराउंड 1897 के आसपास इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी हुई और उसके काफ़ी सालों के बाद न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी हुई तो बताओ करंट का कॉन्सेप्ट कब से चल रहा था 1800 प्रोटॉन्स ऑलमोस्ट 86-87 ईयर्स के बाद प्रोटॉन्स की डिस्कवरी हुई और उसके भी अराउंड 10 ईयर्स के बाद 1897 के अराउंड सर जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी की तो बताओ पहले सबको लगता था कि जब करंट फ्लो करता है वायर में उनको ये नहीं पता था कि एग्जैक्टली कौन सा चार्ज फ्लो करता है इसलिए करंट के डायरेक्शन से रिलेटेड थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेशन है तो वो सारा कॉम्प्लिकेशन हम क्लियर करते हैं आपको ये टाइमलाइन को याद रखना करंट की डिस्कवरी पहले हुई काफी सालों बाद प्रोटॉन्स उसके कुछ सालों के बाद इलेक्ट्रॉन्स ये अलेक्जेंड्रा वोल्टा ने बताया था ये हमें प्रोफेसर रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट से प्रूफ हुआ था लेकिन बताया इस चीज को प्रोटॉन बोलते हैं ये हमें गोल्डस्टीन ने बताया और सर जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी की न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी वैसे ऑलमोस्ट 30-40 ईयर्स के बाद प्रोफेसर चार्विक ने किया था तो अब देखते हैं इलेक्ट्रिक करंट तो बताओ इलेक्ट्रिक करंट का जब कॉन्सेप्ट बना था तब किसी को एग्जैक्टली पता था कि इसके अंदर कौन सा चार्ज है वायर के अंदर कौन सा चार्ज फ्लो कर रहा है तो पहले उन्होंने इलेक्ट्रिक करंट को कैसे डिफाइन किया कि इलेक्ट्रिक करंट इज डिफाइंड एज रेट ऑफ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक चार्जेस राइट तो इसको हम मैथमेटिकली कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं मैथमेटिकली इट कैन बी रिप्रेजेंटेड एज करंट का सिंबल तो आई है अच्छा क्लास दिस वर्ड रेट रेट का मतलब होता है नॉट एमआरपी रेट का मतलब होता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम जैसे मैं बोलूंगा रेट ऑफ मास मतलब मास अपॉन टाइम मैं बोलूंगा रेट ऑफ वेलोसिटी मतलब वेलोसिटी अपॉन टाइम मैं बोलूंगा रेट ऑफ दिस मार्कर मतलब मार्कर अपॉन टाइम तो रेट का मतलब है जो भी चेंज प्रोड्यूस हो रहा है दैट चेंज विद रिस्पेक्ट टू टाइम तो बताओ यहां पर क्या है रेट ऑफ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिकल चार्जेस मतलब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिकल चार्जेस पर यूनिट टाइम सो दिस इज द मैथमेटिकल फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिक करंट तो इलेक्ट्रिक करंट का मैथमेटिकल फॉर्म क्या है आई इज क्यू बाई टी वेयर ये हर बार आपको लिखना पड़ेगा I stands for electric current, Q stands for electric charges, T stands for time. T में please खाली time लिखना, okay? Clear है? अच्छा, इसका unit क्या लिखेंगे class में? Standard unit की बात करते हैं. Charge का standard unit is coulomb. Again, coulomb is the name of a scientist. तो full form small, symbol capital. Time किसी scientist का नाम नहीं है. तो full form भी small, symbol भी small. और कूलम पर सॉरी नॉट टाइम टाइम का यूनिट है यहां पर सेकेंड्स स्मॉल एस से रिप्रेजेंट करते हैं और क्लास कूलम पर सेकेंड को एक नया नाम दिया गया इसको हम लोग बोलते हैं एम्पियर अगेन एम्पियर इज द नेम ऑफ अ साइंटिस्ट तो फुल फॉर्म स्मॉल सिंबल कैपिटल तो सिंबल होगा कैपिटल ए तो एक फेमस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है डिफाइन वन एम्पियर तो इसको हम कैसे लिखेंगे
इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग थ्रू अ कंडक्टर इज सेड टू बी 1 एम्पियर व्हेन 1 कूलम्ब ऑफ चार्ज फ्लोज थ्रू द क्रॉस सेक्शनल एरिया फॉर 1 सेकेंड. ऐसे सिंपल स्टेटमेंट में आपको डेफिनेशन लिखना है. क्या है आपका सिंपल स्टेटमेंट? डिफाइन 1 एम्पियर. इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग थ्रू अ कंडक्टर इज सेड